देखते हैं, ये हमको लगता है किसी ने डाल के गया है। वाह नो, चलो आगे बढ़ते। वो ये कौन बैठा है? ओ नो, ये तो चाय का मालिक है। चलो ये बेच रहा है, ये यहाँ पड़े नहीं है। तो दोस्तों भाई, ये वाली गाड़ी की कितने की है? हाँ ये 500 की है। ओ नो नो, ये देखो भाई, ये कैसे चलती है? रिमोट से चलती है। ओ चलो ठीक है, ये गाड़ी हम लेना चाहते हैं और ये हमको दे दोगे? अच्छा इसका रिमोट तो दो। वाह, ये देखो दोस्त ने मुझे रिमोट दे दिया है। और चलो ये गाड़ी हम थोड़ा चला के देखते हैं कैसे चलेगी। दोनों अगर अच्छी होगी तो हम ये ले लेंगे। वाह दोस्त, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ओ नो, देखो इसमें यहाँ पे स्विच भी लगा हुआ है। चलो इसको ऑन करते। वाह, ये तो गाड़ी आवाज भी निकालती है। वाह नो, चलो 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 इसको चला के देखते हैं। ओहो, इस रिमोट में तो दो दो स्विच लगे हैं, इससे क्या होता है? चलो हम ट्राई करते हैं इससे क्या होगा। ओहो, चलो हम पहले इसको पीछे करेंगे, फिर देखते हैं गाड़ी किस तरफ जाएगी। ओ नो, वाह ओ नो नो नो, पीछे करने के लिए तो गाड़ी बैक में जा रही है। वाह, चलो इसको आगे करते हैं। ओ नो, वाह ये क्या होगा? ये तो मेरी गाड़ी ले गई है। ओ नो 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 नो, चलो बैक कर लेते हैं, तो बहुत ही अच्छी है। ओ नो नो, चलो दोस्त हम भाई से पता करते हैं, ये गाड़ी है मुझे 200 रुपये में दे देंगे तो हम इसे ले लेंगे। चलो दोस्त हम इसे ऑफ कर देंगे। चलो हम ये गाड़ी लेके चलेंगे इस दुकान वाले भाई के पास और ये पूछेंगे गाड़ी 200 रुपये में दोगे तो हम ले लेंगे। चलो पता करते हैं। अभी उनसे कहा यार कुछ रुपया कम लेंगे, ठीक है। तो हम दुकान वाले के पास ले चले। भाई भाई ये गाड़ी आपकी तो बहुत ही अच्छी है और दोस्त ये गाड़ी हमें 400 रुपये में नहीं 200 रुपये में दे दोगे क्या? 400 तो मेरे पास है, मेरे पास तो 200 रुपये ओनली है। 200 ये तो 300 रुपये ले लोगे? 300 भी दे दोगे? ये गारंटी की रहेगी कि नहीं रहेगी? गारंटी ही रहेगी। चलो दोस्त, ये दोस्त ने मुझे गाड़ी दे दिए हैं और इसकी 1 साल की गारंटी भी ले लिए हैं। ओ नो, चलो अब हम ये तो दे जाएंगे। चलो हम भाई के पास एक और गाड़ी ले लेते हैं क्योंकि भाई तो बहुत ही अच्छे दामों में गाड़ी दे है। ओ नो, चलो इसको हम यहाँ रख देंगे और इसे बाद में हम ले जाएंगे, तब तक एक गाड़ी और ले ले। चलो हम दोस्त से पता करते हैं। ओ भाई भाई, आपके पास क्या गन है? गन है तुम्हारे पास? चलो हमको एक गन अच्छी सी दे दो। ओ नो, हमें ये वाली गन चाहिए दोस्त। ये वाली जो ये गन है ये कितने की है? ओ नो यार, ये तो बहुत महंगी बता रहे हो, थोड़ा सही बताओ तो हम ये गन ले लें आपकी। 150 की दे दोगे? नुकसान तो तुम्हारा नहीं है।